हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक एड। गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करो। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। गाइस, आज हम बताएंगे कि पुराने ख़राब चार्जर को कैसे ठीक करें। सभी घरों में ख़राब चार्जर होता है, उनको हम सही कर सकते हैं। आप जैसे कि देख पा रहे होंगे ख़राब चार्जर, हम इसको खोल लेते हैं। इसको हमने पहले से खोल लिया था, ये देखिए, इसको हमने खोल लिया और ये इसको निकाल लिया। देख रहे हैं आप, ये हमारा इसमें ये इसका फ्यूज़ ख़राब हो गया है। जो फ्यूज़ है ये ख़राब हो गया है। तो हम अब दूसरा भी, सबके घर में कई ख़राब चार्जर होते हैं, तो दूसरे ख़राब चार्जर को आप ले लें। तो मैंने इसको लिया और इसका भी फ्यूज़ सेम है, तो इसका फ्यूज़ हम निकाल के इसमें लगा देंगे और हमारा चार्जर चालू। आपको मैं प्रूफ दिखाऊंगा कि चलता है कि नहीं, इसको भी आपको दिखाऊंगा। चलिए हम स्विच ऑन कर लेते हैं और सिंपली कुछ इस तरह से इसको निकाल लेंगे। यहाँ पे सिंपली इसको हम निकाल लेंगे इसमें। ये हमारा ये निकल चुका है लगभग। ये निकल गया। हमारा ये ख़राब फ्यूज़ है और हम दूसरे वाले चार्जर से फ्यूज़ नहीं, इसका कैपेसिटर ख़राब हो गया था। इसका फ्यूज़ सही है तो हम इसको फ्यूज़ निकाल लेंगे। इसका भी फ्यूज़ हमने निकाल लिया है गाइस, ये आप देख रहे होंगे। अब हम इसको फ्यूज़ को इसमें लगा देंगे। जिस तरह से पिछले वाला लगा था उसी तरह से लगाना है गाइस, इधर उधर एक भी नहीं होना चाहिए। गाइस, आप देख पा रहे हैं मैंने इसको लगा दिया है। ये देखिए, ये फ्यूज़ लग चुका है। अब इसको आयरन, हम इसको सोल्ड कर देंगे एकदम से ताकि ये निकले ना। देखिए, गाइस इसको हम सोल्ड कर रहे हैं। ये आप देख पा रहे हैं, इसको हमने बहुत अच्छे तरीके से सोल्ड कर दिया है। देखिए, अब ये इसको हमने सोल्ड कर दिया है। अब हम इसको फिक्स कर देंगे इसमें। ये है हमारा चार्जर, ये हमने इसको लगा दिया है। इसको अंदर रख देंगे और ये ऊपर का हिस्सा हम लगा देंगे इसमें कुछ इस तरह से सिंपली। और ये पेज अब इसका कर देते हैं गाइस। अब हम चार्जर को इसमें स्विच में हम देख पा रहे होंगे लगाएंगे। ये हमने चार्जर लगाया और ये इसका पिन, अब देखें, ये इसका पिन है। हम इस चार्जर को इसमें लगा देंगे। ये पिन इसमें लगाया, ये देखिए, ये देखिए चार्ज हो रहा है। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर करें।